देखो सीधी सी बात है, अगर तुम भी वीडियो बनाते हो तो कई बार क्या होता है हम अपनी वीडियोज़ में साउंड इफेक्ट डालना तो चाहते हैं बट उसका नाम हमें याद नहीं आता है। फिर हम सोचते हैं कि इसको कहते क्या है, कहाँ से सर्च करूँ, फिर कहाँ से डाउनलोड करूँ और इसमें बहुत टाइम वेस्ट होता है। तो इन सभी प्रॉब्लम का सीधा सा सॉल्यूशन है myinstant.com। सीधे इस वेबसाइट पे जाओ और यहाँ पे हर एक बटन पे लाल, पीले, नीले बटन पे जो भी ट्रेंडिंग ऑडियो, जो भी ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट है वो अवेलेबल है, उसको यूज़ करो। और कमाल की बात तो ये है कि इसमें जितने भी लेटेस्ट होते हैं, जैसा कि एल्विश भाई को कोई बोल सकता है क्या या फिर जस्ट लाइक ए वाव, सारे के सारे जो है वो ये खुद ब खुद अपलोड करते रहते हैं और ऐसी यूज़फुल एआई अपडेट्स के लिए चैनल को फॉलो कर लो।